I'm here with my छोटू सी niece, my भतीजी, and मैंने बिंदी लगाई है और गुड्डू ने भी बिंदी लगाई है. गुड्डू ओके, सो हमने बिंदी इसलिए लगाई है क्योंकि हम थोड़ा सा भारतीय नारी दिखना चाहते थे एंड हम लोग चाहते हैं कि हमारे पति ऐसे होएं. So from all the girls in the world to all the husbands in the world. Guddu, ready? Okay. जय सिया राम, जय जय सिया राम, ऐसा हबीब मुझे दे भगवान. जय सिया राम, जय जय सिया राम, ऐसा हबीब मुझे दे भगवान. सुबह को उठ कर चाय बनाए, चाय बना कर मुझे जगाए. सुबह उठ कर चाय बनाए, चाय बना कर मुझे जगाए और बोले मुझको बोले पियो मेरी जान, ऐसा पति मुझे दे भगवान. जय सिया राम, जय जय सिया राम, ऐसा पति मुझे दे भगवान. पहली तारीख को तनख्वाह लाए, तनख्वाह ला कर मुझे थमाए. पहली तारीख को सैलरी लाए, सैलरी ला कर मुझे थमाए और मुझको कहे लो उड़ा लो मेरी जान, ऐसा पति इन्हें दो भगवान. जय सिया राम, जय जय सिया राम, ऐसा पति हमें दो भगवान. एवरी संडे मूवी दिखाए, मूवी दिखा कर डिनर ले जाए. एवरी संडे मूवी दिखाए, मूवी दिखा कर डिनर ले जाए और मुझको कहे मैं हूँ तेरा गुलाम, ऐसा पति मुझे दो भगवान. जय सिया राम, जय जय सिया राम, ऐसा हबीब मुझे दे भगवान. Thank you so much guys for watching. This is me Neha Kakkar saying bye bye to you all and I love you. Guddu, बोलो I love you. Guddu Guddu Guddu. love you. नहीं जोर से. I love you. और किसी Alright, this is me Neha Kakkar. That is Amira Kakkar, मेरी भतीजी. Thank you so much guys for watching. Love you. Bye. यहाँ के गाओ bye. Bye.